नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करें कफ के बारे में। तो देखिए, इसमें हम देखें कि कफ क्या होता है, कितने तरह का होता है और कौन कौन सा कफ जो है लॉन्ग टर्म के लिए होता है, कौन शॉर्ट टर्म के लिए होता है, क्या इसके डिस्कम्फर्ट्स हैं। आइए बात करते हैं। तो देखिए, कफ जो है एक रिफ्लेक्स मैकेनिज्म है बॉडी का। और इसमें क्या होता है, एक फोर्सफुल एक्सपायरेशन होता है, यानी ज़ोर से हम सांस छोड़ते हैं अगेंस्ट क्लोज ग्लॉटिस। यानी ग्लॉटिस क्या है, एपिग्लॉटिस होती है जो कि फूड पाइप को विंड पाइप से अलग करती है। यानी खाने वाली नली को सांस वाली नली से जो अलग करती, जो कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है उसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस। तो वो जब बंद होता है उसका एक फोर्सफुल एक्सपायरेशन होता है। वो खुलता है और बाहर की तरफ पूरे एयरवे को क्लियर करते हुए एक एयर बाहर निकलती है, उसको बोलते हैं हम कफ। तो इसके मैकेनिज्म को देखिए, समझते हैं कि कैसे होता है। तो देखिए, इसमें क्या होता है, सबसे पहले हम सांस खींचेंगे खूब तेज से अंदर। उसके बाद ग्लॉटिस बंद हो जाएगा। फिर अंदर आएगा, उसका इंट्राथोरेसिक प्रेशर बढ़ेगा, थोरेस के अंदर का जो प्रेशर है उसका बढ़ेगा। फिर खूब तेज से ग्लॉटिस
स्मोकिंग कफ होता है वो बेसिकली दो तरीके से हो सकता है। इसमें स्नीजिंग और कफिंग रिफ्लेक्स दोनों आते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जब हम खाना खा रहे होते हैं बहुत स्पीड से जल्दी जल्दी, तो इसमें क्या होता है कि जो खाना फूड पाइप में जाना चाहिए वो कभी कभी क्या होता है कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चला जाता है, उसके बाद खांसी आती है, तो वो एक रिफ्लेक्स है। उसके बाद आता है प्रोडक्टिव कफ, जो कि परसिस्टेंट कफ, जो कि रुकता नहीं है। तो ये बेसिकली हमको सीओपीडी पेशेंट में देखने मिल सकता है, अस्थमा और सीओपीडी में, जो कि लॉन्ग टर्म तक रहता है एक पर्सन के बॉडी में। तो उसके बाद आता है क्रॉप कफ, जो कि पर्ट्यूसिस डिजीज़ में, जो कि बच्चों में देखने मिल सकता है। और अलग अलग तरह की कंडीशंस हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शंस हो गया, ब्रोंकिएक्टिसिस हो गया, और कोई भी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की डिजीज़ या बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो ये अलग अलग कंडीशंस है जिसमें अलग अलग तरह के कफ देखने मिल सकते हैं। तो अगर कोई कफ परसिस्ट कर रहा है 3 वीक से कम, तो उसको हम एक्यूट में लेंगे, यानी एक्यूट में वो शुरुआती फेज़ है, एक कफ का स्टार्टिंग फेज़ है। उसके बाद 3 वीक्स टू 8 वीक्स सब एक्यूट फेज़ होता है, और 8 वीक से अगर ज़्यादा कोई कफ परसिस्ट कर रहा है बॉडी में, अगर रुक जा रहा है, तो उसको बोलेंगे क्रोनिक कफ। अब इसके बाद आता है कि क्या दिक्कतें हो सकती है कफ से। देखिए, कफ से कोई दिक्कत नहीं है, कफ तो बल्कि हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है। लेकिन अगर कफ के साथ साथ आपको कफ होने के बाद अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है, जिसमें सांस लेने में दिक्कत आ रही है, डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है, आई ब्लिंकिंग हो रही है, जिसमें डबल विज़न दिख रहा है, और चेस्ट पेन वगैरह हो रहा है, और कफ के साथ साथ अगर ब्लडी स्पुटम निकल रहा है, तो आप इमीडिएटली आप डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं। उसके बाद कुछ हम देखते हैं कि प्रिवेंटिव मेजर्स क्या क्या हैं, और ट्रीटमेंट के तौर पे हम क्या कर सकते हैं अगर इमीडिएट हमको कुछ करना है तो खांसी है तो सबसे पहले तो थोड़ा पानी पीना चाहिए, और पानी भी ठंडा नहीं, ल्यूकवार्म होना चाहिए। और इसके साथ साथ कुछ तरीके हैं, कुछ शेक्स वगैरह हैं जो आप ले सकते हो, जैसे कि हनी विथ हॉट वाटर आप ले सकते हो। उसके बाद जिंजर और गार्लिक, ये सब कर सकते हो आप। और जो जिंजर टी आप पी सकते हो, और ब्लैक टी इसमें बहुत फ़ायदेमंद होती है। उसके साथ साथ एंटीबैक्टीरियल और एंटी एलर्जेंस ले सकते हो, और ड्रग्स ब्रोंकोडायलेटर्स ले सकते हो, इसमें जो कि ये ब्रोंकोल्स को डायलेट करता है और आपको एक एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ स्पेस देता है ताकि आप ब्रेथ कर सको अच्छे से। तो यही है कफ का मैकेनिज्म। उम्मीद करता हूँ ये कफ वाला पार्ट आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।